टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट जिसे जानने के बाद आप भी बोलेंगे क्या बात है। और लास्ट वाला फैक्ट जानने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे। फैक्ट नंबर 1, यह है सीमा इनागा पंछी। ये एक जापानी पंछी है जो कपास की गेंद की तरह दिखता है। फैक्ट नंबर 2, ये चिड़िया नहीं बल्कि योलान मैग्नोलिया नाम का पेड़ का फूल है जो कि चिड़िया की तरह दिखता है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे मजबूत पत्तों में से एक विक्टोरिया वाटर लिली का पत्ता है जो इंसान का वजन उठा सकता है। फैक्ट नंबर 4, ये विक्टोरिया क्राउन नाम का कबूतर है। इसे दुनिया का सबसे बड़ा कबूतर भी माना जाता है। अपने नीले पंखों और सिर पर मुकुट के साथ ये बहुत सुंदर लगता है। फैक्ट नंबर 5, आप अभी जिस फोटो को देख रहे हैं ये एक मेड्रक की पौधा है। मेड्रक एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसान से मिलता है तथा इसे काटने पर अंदर से बच्चे की रोने की आवाज आती है। यह पौधा अफ्रीका में पाया जाता है।